ये प्रकृति के करीब होने का फ़ायदा आज मिला है। वृक्षों की जो स्थिति है, जो शहर से वृक्ष कट रहे हैं, हरियाली ख़त्म हो रही है। ये मेरे घर के छोटे से गार्डन में अभी बारिश में इस चिड़िया को बसेरा मिला। छोटे से गार्डन में कहाँ दूर दूर तक वृक्ष को ये भटकेगी, कहाँ खोजेगी। यह हमारे छोटे से वृक्ष पे अभी ये विश्राम कर रही है। प्रकृति की, प्रभु की असीम अनुकंपा है। छोटे से गार्डन में ये चिड़िया। इसीलिए मैं हमेशा निवेदन करता हूँ, प्रकृति से जुड़ें, जितना संभव हो हरियाली को बढ़ावा दें। एक वृक्ष सिर्फ एक वृक्ष नहीं होता, असंख्य पशु पक्षियों के जीव के घर होते हैं।